फ्रेंड्स, अगर आपके भी पास स्कूटी है तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमारे स्कूटी में ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है। पीछे से हमारा जब भी बिल नच रहा था तो उस टाइम में हमारा कर के यहाँ पे आवाज़ आ रहा था। तो सबसे पहले आपको गाइस, और आपके साथ ऐसा हो रहा है तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हमको यहाँ पे पीछे का जो है यहाँ पे गियर बॉक्स में बेयरिंग होता है, उसको आपको चेंज करना पड़ेगा और इसका प्रॉब्लम आप सॉल्व कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पे देख सकते हैं, और आपका बिल का यहाँ पे नचाने पे रनिंग समय में ज़्यादा आवाज़ करता है तो इसको इस बेयरिंग को आप यहाँ पे चेंज कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे शाफ्ट में है उसको चेंज कर सकते हैं। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए दोस्तों। राधे राधे।